हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं ऑरेंज CS सिरप के बारे में, जो कि बच्चों को खांसी में बेस्ट दवा मानी जाती है। ये बहुत ही बेहतरीन है। बच्चों को खांसी हो रही है, 2-3 दिन से परेशान हो रहे हैं, बच्चे का खांसी जा नहीं रही है, तो आप इसको 5-5 ml करके 3 टाइम दे सकते हैं खाना खाने के बाद। इसको देने के बाद 10 मिनट तक पानी नहीं देना है और ये बहुत ही अच्छी रिजल्ट इसका है। बात करते हैं इसके कंपनी के, तो ये मार्केट एनहॉक्स फार्मा के द्वारा की जाती है, जो कि बहुत बढ़िया कंपनी मानी जाती है। ऑरेंज CS सिरप बच्चों में बहुत ही अच्छी काम करती है।